आज का जो ब्लड डोनेशन का कैंप है, थैलेसीमिया जिसके लिए हम कहते हैं कि ब्लड का डिसऑर्डर है, और जिस तरीके आज हमारे साथ अभी सेठी जी खड़े हैं, और जब इनका ये प्रेसिडेंट हैं जेके वेलफेयर थैलेसीमिया सोसाइटी के, और द मोमेंट इनका लेटर हमारे जम्मू क्लब को आया तो बड़ा एक हमारी पूरी टीम के साथ हमने वो लेटर को शेयर किया, और प्रोएक्टिव एक ही आवाज़ में शर्मा जी के थ्रू प्रपोजल आया था, और एक ही आवाज़ में सब ने कहा कि हम इस कॉज को सपोर्ट करेंगे। जब मैं थैलेसीमिया की बात करता हूँ, जो भी बच्चे आज एक मेजर थैलेसीमिया की जब मैं बात करता हूँ, 15 से 20 दिन के बाद उनको ब्लड की ज़रूरत पड़ती है, रेड ब्लड सेल्स है वो काम करना बंद कर देते हैं, तो बड़ा एक फ्रीक्वेंट ज़रूरत रहती है। मुझे लगता है कि एक ऐसा कॉज था जिसको हमने उसी समय हमने एक्सेप्ट किया, और पूरी टीम आज देख रहे हैं किस अग्रेसिव वे में इस कॉज के साथ खड़ी है, और आने वाले टाइम में भी जब जेके वेलफेयर थैलेसीमिया सोसाइटी सोचेगी कि अगर आज भी ज़रूरत है दोबारा। प्राइवेट बैंक के गोल्ड लोन से अपना सोना छुड़वाएं और अपने सोने की वैल्यू से ज्यादा मुनाफा कमाएं। हमसे कांटेक्ट करें और अपना सिबिल स्कोर ठीक कराएं और देंगे आपको ज्यादा मुनाफा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें मेहर रतन ज्वेलर्स, छन्नी हिम्मत, जम्मू। कांटेक्ट नंबर 7006148917, 9906085362। हम पीछे नहीं हटेंगे, हमेशा आगे ही रहेंगे, बिकॉज एक कॉज ऐसा है जिसमें मुझे लगता है कि पूरी सोसाइटी को, हर एक वर्ग को आगे आकर इसको सपोर्ट करना चाहिए। आई एम इंजीनियर सुधीर सेठी, प्रेजिडेंट जे एंड के थैलेसीमिया वेलफेयर सोसाइटी। आई वुड लाइक टू थैंक गौरव जी, गौरव गुप्ता जी, सेक्रेटरी जम्मू क्लब, एंड इंजीनियर अशोक शर्मा जी, एंड ऑल द एग्जीक्यूटिव मेम्बर्स एंड ऑल दोज हु हैव कॉन्ट्रीब्यूटेड फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस वंडरफुल कैम्प। आई वुड लाइक टू थैंक एवरी वन फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट, बिकॉज दिस इज नॉट ए ब्लड दे आर गिविंग, एंड माई स्पेशल थैंक्स टू द डोनर्स हु आर गिविंग blood to the thalassemia patient, because thalassemia patients have to undergo blood transfusion after every 15 to 20 days. So this is a lifelong. So this is not a blood they are giving. This is an extension of life to them, because they have to. And thalassemia, you might be knowing, is an inherited blood disorder. In this body doesn't make enough of hemoglobin. And the life of RBC, which is in our cases, in normal cases, it is 120 days. But it becomes shorter in their cases. So it leads to severe anemia, and to sustain life, regular blood transfusion is required lifelong. जैसा कि अभी मैंने गुप्ता साहब ने अभी बताया, तो ये दिस इज, एंड आई अपील टू एवरी वन, जैसे इन्होंने कहा कि आई अपील एवरी वन टू कम फॉरवर्ड एंड डोनेट जेनरसली फॉर दिस नोबल कॉज, एंड दिस इज, आई टोल्ड यू, दिस इज नॉट ए ब्लड दे आर गिवन, दिस इज एक्सटेंशन ऑफ लाइफ टू दैम। And not only blood, they have to undergo, after every 15 days, they have to undergo blood transfusion plus iron chelation therapy, lifelong. Because every bottle contains 250 milligram iron. And jab 10-15 bottles chad jati hain, to they start depositing in the body of the patient. And usko nikalne ke liye, phir hamein medicine deni padti hai lifelong, that's Kelfer, Desferal. And Defrijet abhi nahi aayi hai, so they'll have to take all these medicine lifelong. And my special one more appeal to the young generations, unmarried bachchon ke liye, ki they'll have to go for their blood test, thalassemia trait carrier test, because hum sare carrier ho sakte hain. Carrier is absolutely healthy, carrier doesn't show any symptoms. So when two carrier marry, there is 25% chance of having this thalassemia major child. So they'll have to go for their test in the, and the electrophoresis machine has already been installed in the SMPS hospital, and they'll get their test done free of cost. Oh, they will come to know of their carrier status, and they should not marry a carrier, because there is a 25% chance of having this major thalassemia child. But if it happens, there is also a remedy for that. They'll have to go in each pregnancy, there is a 10 to 12 weeks pregnancy, they'll have to go for antenatal test. So usme unko pata chal jayega ki this is a thalassemia major or a carrier, so they can continue with that. So thank you, I once again appeal, and thank you to the Gaurav ji and Sharma sahab and all executive members who have organized this wonderful camp, and appeal to all those, please come forward and donate blood generously. Thank you so much. Mera naam hai Dr. Abhilasha Gupta.
ब्लड डोनेशन हर एक को करना चाहिए. आज मेरा फर्स्ट टाइम है ब्लड डोनेशन का, सो आई जस्ट सजेस्ट एवरीबडी टू कम फॉरवर्ड एंड डोनेट ब्लड. अरुण शर्मा. ब्लड डोनेशन एक सोशल कॉज है, इसमें किसी को ज़रूरत होगी ब्लड उसके काम आएगा. तो वैसे भी ये ब्लड जितना हमारा लिया वो 2-3 हफ्ते में रिकवर हो जाता है, तो मेरे ख्याल से हर इंसान को ये ब्लड डोनेट करना चाहिए. बॉर्डर लाइन है मेरा, एज भी लगने का ले लिया.